Morning students, welcome to online platform of Shree Academy. Today we are going to study the chapter named The Flowers School. This is the poem written by Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore was born on 7th May 1861. He died on 7th August 1941. He was Bengali poet, patriot, novelist, storyteller, painter, philosopher or educationalist. His pen name was Bhanu Singh Thakur Bhunita. He became the first Asian recipient to win the Nobel Prize for Literature in 1913. Rabindranath Tagore was a Bengali poet born in Kolkata into a prominent family that took a keen interest in literature and culture. He began writing poetry at the age of 8. He was the first Asian to win the Nobel Prize in Literature in 1913. Tagore founded a school called Pat Bhavan in 1901, which eventually expanded into Vishwa Bharati University at Shanti Niketan. Here you can also see the picture of Rabindranath Tagore. Now let's read some introduction about the poem. The Flower School is a poem written by Rabindranath Tagore. The title of the poem is almost paradoxical in that flowers do not actually attend the school. The poet captures the thrill and excitement of the blossoming of flowers with the onset of rain. A child's fascination with flower, her dread of the school and love for her mother depicted in the short poem with remarkable vividness. The childlike description of seasonal appearance and departure of flower touches everyone's heart. This is why this small poem has such timeless, abiding appeal. Now let's go through the word meanings. Storm, a violent weather condition with wind, precipitation and thunder and lightning. Andhi. Rumble, a loud, low, dull, continuous noise, yani ki gadgadana. Showers, yani rain, varsha. Moist, slightly wet, yani numb. Heath, evergreen shrub, yani stapi. Glee, feeling of happiness, yani anand. Rustle, a light noise made by leaves, sarsarahat. Giant, very big, bahut bada. Now let's come to the poem. When storm clouds rumble in the sky and June showers come down, the moist east wind comes marching over the heath to blow its bagpiper amongst the bamboos. So, jab आसमान में काले बादल घिरे होते हैं और गड़गड़ाते हैं, फिर जून की बारिश शुरू होती है, हल्की भीगी हवा आती है बुशेस के ऊपर से, मॉइस्ट ईस्ट विंड, मतलब विंड ब्लोइंग फ्रॉम द ईस्ट, ईस्ट की तरफ से आती हुई हल्की नम हवा, जो कि जब हवा चलती है तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो उन सबको हवा के झोंके से हिलाते अपने झोंके से हिलाते हुए चलती है. तो यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि वो जो बुशेज होते हैं उनको हिलाते हुए, यानी मार्च कराते हुए, मार्चिंग इज़ यूज्ड फॉर उनको हिलाते हुए, मॉइस्ट हल्की नम हवा ईस्ट से आती है. टू ब्लो इट्स बैग पाइपर अमॉन्ग द बम्बूज. बैग पाइप्स क्या है? बैग पाइप्स जो है एक काइंड ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं. तो यहाँ पे पोएट बोलते हैं कि वो अपने बैग पाइप्स को ब्लो कर बैम्बूज के बीच में अपने बैग पाइप्स को ब्लो करने के लिए आते हैं. द क्राउड्स ऑफ फ्लावर कम आउट ऑफ ए सडन फ्रॉम नोबडी नोज वेयर एंड डांस अपॉन द ग्रास इन वाइल्ड ग्ली. Mother, I really think the flowers go to the school underground. Now the poet is saying that the crowd of flowers come out of a sudden. That means कि जब बारिश होती है, बूंदें पड़ती हैं, तो अचानक से ढेर सारे flowers जो हैं
वो खिल जाते हैं, किसी को नहीं पता कि वो कहाँ से आते हैं, और फिर वो पौधे के साथ खुशी से झूमने लगते हैं, ग्ली मीन्स खुशी से। मदर आई रियली थिंक द फ्लावर्स गो टू स्कूल अंडरग्राउंड। और यहाँ पे पोएट बोलते हैं कि मम्मी मुझे ऐसा ऐसा लगता है कि ये फ्लावर्स भी स्कूल जाते होंगे अंडरग्राउंड, यानी ज़मीन के अंदर इनका स्कूल होगा जहाँ ये जाते होंगे। दे डू देयर लेसन विद डोर शट, और ये दरवाज़े बंद करके अपना लेसन्स करते, मतलब अपनी पढ़ाई करते होंगे। एंड इफ़ दे वॉन्ट टू कम आउट टू प्ले बिफोर इट्स टाइम, और अपने समय से पहले अगर ये खेलने के लिए बाहर आना चाहते होंगे, देयर मास्टर मेक देम स्टैंड इन अ कॉर्नर, इनके मास्टर इन्हें कॉर्नर में खड़े होने की पनिशमेंट देते होंगे। व्हेन द रेन्स कम दे हैव देयर हॉलीडेज, और जब बारिश आती है उस समय इनकी छुट्टियां चल रही होती हैं, क्योंकि बारिश में जो है फूल जो होते हैं वो खिले हुए होते हैं। तो दैट मीन्स यहाँ पे पोएट ये कह रहे हैं कि वो छुट्टियों में बाहर निकल के इन्जॉय कर रहे हैं, और जब बारिश चली जाएगी तो वो वापस अंडरग्राउंड अपने स्कूल्स में जाएंगे और अपनी पढ़ाई करेंगे। ब्रांचेस क्लैश टुगेदर इन द फॉरेस्ट, और जब हवा चलती है तो ब्रांचेस जो हैं वो आपस में टकराती हैं। एंड द लीव्स रस्टल इन द वाइल्ड विंड, रस्टल मीन्स रगड़ खा, आपस में रगड़ खाना और आवाज़ करना। जो लीव्स होती हैं आपस में टकराती हैं, तो ड्राई लीव्स जो होती हैं तो वो एक आवाज़ करती हैं, तो वाइल्ड विंड से लीव्स जो है क्रिएट साउंड क्रिएट करती हैं। द थंडर क्लाउड्स क्लैप द जाइंट हैंड एंड द फ्लावर चिल्ड्रन रश आउट इन ड्रेसेस ऑफ पिंक येलो एंड वाइट। अब यहाँ पे पोएट कहते हैं कि जब थंडर क्लाउड्स, मतलब जब बादल के गरजने की आवाज़ होती है, तो वो जो क्लाउड्स हैं वो अपने बड़े बड़े हाथों से ताली बजाते हैं, तो जो आवाज़ गरजने की होती है उसको तालियों से कंपेयर किया है। एंड द फ्लावर चिल्ड्रन, जो फ्लावर चिल्ड्रन हैं, दैट मीन्स जो फ्लावर्स हैं, दे रश आउट इन ड्रेसेस ऑफ पिंक येलो एंड वाइट। तो जब थंडर क्लाउड्स अपनी ताली बजाते हैं, तो फ्लावर चिल्ड्रन जो हैं अपनी पिंक येलो वाइट ड्रेस में बाहर आ जाते हैं। डू यू नो मदर, देयर होम इज इन द स्काई वेयर द स्टार आर। तो यहाँ पे पोएट कहते हैं अपनी मदर से कि क्या आपको पता है माँ कि इनका घर स्काई यानी आसमान में है, जहाँ पे तारे रहते हैं। हैवंट यू सीन हाउ ईगर दे आर टू गेट देयर, तो जैसे कि प्लांट्स जो हैं ज़मीन से निकल के आसमान की तरफ बढ़ते हैं, तो इस बढ़ने के प्रोसेस को वो कंपेयर करते हैं पोएट, कि ये पेड़ जो हैं वो आसमान की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी अपने घर जाने की कोशिश कर रहे हैं। डोंट यू नो वाई दे आर इन सच अ हरी, और आपको क्या पता नहीं है कि ये इतनी जल्दी में क्यों रहते हैं। ऑफकोर्स आई कैन गेस टू होम दे रेज देयर आर्म्स, दे हैव देयर मदर्स एज आई हैव माई ओन। अब यहाँ पे पोएट कहते हैं कि मैं बिल्कुल गेस कर सकता हूँ कि ये अपने आर्म्स जो हैं किसके लिए उठाते हैं, किसकी तरफ बढ़ाते हैं। तो वहाँ आसमान में इनकी माँ है जिनके तरफ ये अपने हाथ बढ़ाते हैं, जैसे कि मैं आपके तरफ बढ़ाता हूँ ताकि आप मुझे उठा लें, तो वैसे ही ये अपनी मदर के तरफ अपने आर्म्स रेज करते हैं। सो इन दिस पोएम पोएट हैज़ डिस्क्राइब द फीलिंग ऑफ चाइल्ड विद द फीलिंग ऑफ चाइल्ड अबाउट हिज स्कूल हिज हॉलीडेज एंड लव लव एंड अफेक्शन टू हिज मदर विद द हेल्प ऑफ द फ्लावर्स। थैंक यू एंड हैव अ गुड डे।